बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। नई वीडियो के साथ मैं रहीम बाचा एक बार फिर आप सबकी खिदमत में हाजिर हूँ। इंशाल्लाह आज की वीडियो स्वात मोटरवे कंस्ट्रक्शन एरिया की है। इस वक्त मैं शाहकोट एरिया पर मौजूद हूँ। ब्रिज नंबर 20 और 21 के दरमियान जो पहाड़ की कटाई थी वो मुकम्मल हो चुकी है और अब सफाई का काम जारी है, आप लोग देख सकते हैं। आज की वीडियो बस इतनी थी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, इससे हमारी हौसला अफजाई होगी और हम आपके लिए अच्छी वीडियो बनाएंगे। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि हमारी नई वीडियो आप तक पहुंच सके। और इसमें आप लोगों को ब्रिज नंबर 21 की वीडियो भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा।